मति कीरति गति भूति भलाई, जब जेहि जतन जहाँ जेहि पाई। सो जानव सतसंग प्रभाऊ, लोकहु वेद न आन उपाऊ। बुद्धि यश मोक्ष ऐश्वर्य भलाई, जब जिस उपाय से जहाँ जिसने पाई है, सो सब सत्संग का प्रभाव जानो। लोक और वेद में भी इससे बढ़कर दूसरा उपाय नहीं है। बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। सत्संगति मुद मंगल मूला, सोई फल सिद्धि सब साधन फूला। बिना सत्संग के ज्ञान नहीं होता, और वह सत्संग श्री राम जी की कृपा के बिना मिलना सहज नहीं है। सत्संगति आनंद मंगल की जड़ है, सिद्धि उसका फल है, और सब साधन तो उसके मूल हैं। सठ सुधरहि सत्संगति पाई, पारस परस कुधात सुहाई। विधिवश सुजन कुसंगत परहि, फनि मनि सम निज गुण अनुसरहि। दुष्ट भी अच्छी संगति पाकर सुधर जाते हैं, जैसे पारस को छूकर लोहा कंचन हो जाता है। दैव योग से यदि सज्जन कुसंगति में पड़ जाते हैं, तो सर्प की मणि के समान गुणों के अनुसार ही रहते हैं। विधि हरिहर कवि को वितवानी, कहत साधु महिमा सकुचानी। सो मोसन कही जात न कैसे, साक बनिक मणि गुण गण जैसे। ब्रह्मा विष्णु महेश कवि और पंडितों की वाणी भी साधु महिमा का वर्णन करते सकुचाती है। वह मुझसे वैसे नहीं कही जाती, जैसे कि कुंजरा मणियों के गुणों को नहीं कह सकता। बंदहु संत समान चित, हित अनहित नहीं कोय। अंजलिगत शुभ सुमन जिमि, सम सुगंध कर दोय। उन समदर्शी संतों की मैं वंदना करता हूँ, जिनके मित्र और शत्रु कोई नहीं है। जैसे अंजलि में लिए फूल दोनों हाथों को बराबर सुगंधित करते हैं, वैसे ही संत शत्रु और मित्र दोनों को समान रूप से कल्याण करते हैं। संत सरल चित जगत हित, जानि सुभाव सनेहु। बाल विनय सुनि करि कृपा, राम चरण रति देव। संत सरल चित और जगत हितकारी है। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं प्रार्थना करता हूँ कि मुझ बालक की विनती सुन कृपा करके श्री राम जी के चरणों में प्रीति दे। बहुरी बंद खल गण सती भाए, जे बिनु काज दाहिन बाएं। परहित हानि लाभ जिनके रे, उजरे हरस विषाद बसीन। अब मैं सच्चे भाव से दुष्ट जनों की वंदना करता हूँ, जो बिना प्रयोजन ही अपने हितैषियों के शत्रु बन जाते हैं। दूसरे के हित की हानि जिनके लिए लाभ, और किसी के उजरने से उनको प्रसन्नता व वसने से दुख होता है। कहत सुनत पर अघ न अघाई, जे पृथु शेष सरिस जग माही। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहस बाहु से। जो दूसरे के पापों को कहते सुनते नहीं अघाते हैं,
वे मानो पृथ्वी और शेष जी के तुल्य जगत में आकर प्रकट हुए हैं। जो श्री विष्णु जी और शिव जी के यश रूपी चंद्रमा को राहु के समान और दूसरे का काम बिगाड़ने को सहस्रबाहु के समान योद्धा बन जाते हैं। जे पर दोष लखहि साखी, परहित धृत जिनके मन माखी। तेज कृशानुरोष महिषेषा, अघ अवगुण धन धनी धनेशा। वे पराये दोष 1000 नेत्रों से देखते हैं और पराये हित रूपी घी को बिगाड़ने में जिनके मन मक्खी के समान है। दुष्टों का तेज अग्नि के समान व क्रोध यमराज के समान है। पाप और अवगुण रूपी धन के तो वे मानो साक्षात कुबेर ही हैं। उदय के तु समहित सबहि के, कुंभकर्ण सम सोबत नीके। पर अकाजु लगी तनु परिहरहि, जिम हिम उपल कृष्य दलि गरहि। केतु के उदय से सबको कलेश होता है, इसी प्रकार दुष्टों की बढ़ती से सबको बराबर कलेश होता है। वे कुंभकर्ण के समान सोते रहे तो अच्छा है। वे पराया काम बिगाड़ने के अर्थ अपना शरीर तक त्याग देते हैं। जैसे पाला और ओले खेती को मिटाकर आप भी गल जाते हैं, ऐसे ही दुष्ट जन हैं। बंदहु खल जस शेष सरोसा, सहस बदन बर नहीं पर दोषा। पुनि पर नवं पृथुराज समाना, पर अघ सुनई सहस दस काना। उन दुष्टों को मैं शेष जी के समान जानकर वंदना करता हूँ, जो बड़े रोष से 1000 मुखों से पराये दोषों को बखान करते हैं। पुनः दुष्ट जनों को मैं राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों को 10,000 कानों से सुनते हैं। बहुरी शक्र सम बिनौ तेहि, संतत सुरानीक हित जेहि। बचन वज्र जहि सदा पियारा, सहस नयन पर दोष निहारा। फिर मैं उनको इंद्र के समान मानकर नमस्कार करता हूँ, जिनको नीक अच्छी बुरा मदिरा सदैव प्यारी लगती है। जैसे इंद्र को सुर अनीक देवसेना सदा प्रिय है, जिसको कठोर वचन सदा प्यारा लगता है, और जो अपने नेत्रों से 1000 नेत्रों के समान पराये दोषों को देखते हैं। उदासीन अरिमित हित, सुनत जरहि खल रीत। जानि पानि जुग जोरी जना, विनती करहि सप्रीत। उदासीन शत्रु और मित्र का हित सुनते ही जल जाते हैं, यह खलों की रीति है। यह जानकर दोनों हाथ जोड़ करके प्रीति के साथ मैं उनसे विनती करता हूँ। मैं अपनी दिश किन्ह निहोरा, तिन निज ओर न लाऊं भोरा। बायस पलिअहि अति अनुरागा, होहि निरामिष कबहु की कागा। मैंने तो अपनी ओर से विनती कर ली है, परंतु वे अपनी ओर से निष्कपट भाव नहीं लावेंगे। खीर खिलाकर बड़े प्रेम से साथ पालो तो भी कौवा क्या कभी बिना मांस खाने वाला हो सकता है। बंदहु संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु वरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि।
मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दुखदाता दोनों ही हैं, परंतु दोनों के बीच में कुछ भेद वर्णन किया गया है। एक संत जो अपने गुणों से बिछुड़ते समय मानो प्राण हर लेते हैं, और एक असंत अपने अवगुणों से मिलते ही दारुण दुख देते हैं। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। संसार में दोनों ही एक साथ उत्पन्न होते हैं, परंतु कमल जोंक के समान गुण अलग अलग होते हैं। अमृत के समान साधु हैं और मदिरा के समान असाधु हैं। इन दोनों का पिता अथाह संसार और अमृत व मदिरा का पिता अथाह समुद्र है। भल अनभल निज निज करतूति, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधाकर सुरसरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोउ, दो जेहि भाव नीक तेहि सोई। संत और असंत अपनी करतूत से सुयश और अपयश रूपी विभूति को पाते हैं। अमृत चंद्रमा, गंगा, साधु, गरल अग्नि, कर्मनाशा नदी है। व्याध इन सबके गुण अवगुण सब कोई जानता है, पर जो जिसको भावे उसे वही अच्छा है। भलो भलाई पै लहई, लहई निसाई नीच। सुधा सराही अमरता, गरल सराही अमीच। भले भलाई से बड़ाई पाते हैं, व नीच निचाई से। अमृत अपने अमरत्व गुण से सराहा जाता है, और विष तत्काल मारने से सराहा जाता है। जय सिया राम।